भाई ये देखो बच्चा कितनी मेहनत कर रहा है भाई एक बैट को सही करने के लिए, लेकिन बेचारा ना समझे, उम्र कम है तो इसलिए जो है इसको पता नहीं है क्या करना है क्या नहीं करना है, टेप कहाँ लगानी है कहाँ नहीं लगानी है। बस इतना पता है कि मुझे खेलना है, खेलने का शौकीन है बस। ठीक है, देख सकते हैं आप इसकी जो यानी कितनी देर से मेहनत कर रहा है, इसलिए बच्चे ने पूरी टेप ही ख़त्म कर दी है लगा लगा के। अब देखो कहाँ कहाँ लगा रहा है, अब आपको दिखाते देखो कहाँ कहाँ लगा रहा है टेप। ये देखिए आप खुद देखो, मतलब जहाँ पे कोई सोच भी नहीं सकता टेप लगाने के लिए, ये वहाँ टेप लगा रहा है ये। अब देखो बेटा, ये देखो टेप किस तरीके से लगा रहा है बच्चा। ये बेचारा अभी 3 साल का है और इसको पता नहीं है कि टेप कौन सी लगानी है कैसे लगानी है, लेकिन बस खेलने का शौक़ है तो इसलिए बैट को रेडी कर रहा है ये। बेटा बैट कैसे टूटा आपका आज? ये नीचे गिर के? आपने नीचे क्यों गिरा था बेटा इसे, ये बताओ। ये तो आपने बहुत ख़तरनाक तरीके से टेप लगा दी है। ये तो टेप ही ख़त्म कर दिया आपने लगा के पूरी। आप देख सकते हैं किस तरीके से टेप लगाई है इस बच्चे ने। ये असल में टूट चुका था, देखो आप देख सकते हैं टूटा हुआ है ये देखिए बीच से बिल्कुल नीचे तक। और ये देखिए कितनी मेहनत कर रहा है लगाने के लिए। मेहनत कर रखी है। तैयार कर दिया ना और ये देखो भाई जो है प्लास्टिक वाली टेप से जो है बच्चा ये बेट तैयार कर रहा है अपना। आज इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि इसका बेट बेचारे का टूट चुका है, टूट गया था आज ऊपर से गिरने की वजह से, लेकिन आज बेचारा जो है ना खेलने के लिए जो है अपना बेट रेडी कर रहा है, उस पर टेप लगा रहा है। भाई देखे कितना चलता है ये बेट, देखते हैं इसको, इसकी भी एक वीडियो बनाएंगे। भाई ये देखो भाई इसने पूरी टेप ही निकाल दी है। ठीक है, अब मेरे ख्याल से एक ही राउंड इस पे बचा हुआ है। अब ठीक है, पूरी टेप इन्होंने ख़त्म कर दी है बच्चे ने। अब देखिए टांगों में दबा दबा के कैसे ये बैट को तैयार कर रहा है बच्चा। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ बेटा हमजा, आपको खेलने का शौक़ है? कितना कितना शौक़ है खेलने का आपको? बहुत ज़्यादा? अच्छा।